चलो आज दिखाते हैं ये पिस्टन को कैसे पूरा सेट करके बोर किया जाता है। चलो आइए इस वीडियो में दिखाते हैं शुरुआत से। सबसे पहले इसमें हम लोग माल भर लेते हैं। माल भरने के बाद इसको सेंटर निकालने के लिए दोनों तरफ बूस्ट वेल्डिंग कर दी। हाइट नापनी है, साइड पोजीशन नापनी है। इसको बूस्ट को टाका मार दिए, फिर इसका बूस्ट को स्पिन में डाल दो। इसमें सेंटर लेवल आपका पीएफ आ जाएगा। राड को इसके बाद थ्रू कर लो। राड एक्चुअली थ्रू हो गया हमारा। इसके बाद ये बेस में एक पट्टी वेल्डिंग कर देते हैं। उसको टाइट करके जॉब को उसके साथ वेल्ड कर देते हैं। वेल्ड करने के बाद अपने बूस्ट को वापस निकाल दिए जो सेंटर के लिए लगाए थे। बूस्ट निकलने के बाद अब टूल लगा के अपन एक कट चालू किए। देखो